हाय, मेरा नाम है विकास और आज इस हॉन्टेड से लोकेशन हम आए हैं। तो उसके बारे में स्टोरी में आपको बताता हूँ। पहले इन दोनों से मिल लो। ये है हितेश भाई, ये है लक्की भाई। तो फिर ये दोनों तो अभी छोटे हैं, पर अभी मैं वीडियो बनाने के लिए आया हूँ। तो गाइस इस कहाँ की स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। पहले देख सकते हो पूरा सुनसान जंगल। हमें जाना है इस साइड को, वहाँ तक जाना है और यहाँ से हम आए हैं। तो यहाँ की स्टोरी क्या है मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ की स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे एक रोड जाया करती थी, रोड सीधा जाती थी, देखो रोड जाती थी यहाँ इस साथ से, तो फिर वो रोड जाती थी आगे को। और फिर क्या हुआ, फिर वहाँ से ट्रक गया था। ट्रक में मतलब दो आदमी एक औरत बैठे थे। और बैठने के बाद क्या हुआ, वहाँ से जो ट्रक था वो आगे रास्ता ख़राब है तो वहाँ से नीचे गिर गया था। नीचे गिरने के बाद क्या हुआ, फिर वहाँ पे उन तीनों की मतलब जो आत्मा है वो लगता है वहाँ अभी भी भटकती है। लोग कहते हैं वहाँ अभी भटकती है, पर किसी को भी विश्वास नहीं हुआ। तो लोग वहाँ पे जाने लगे और वहाँ पे कुछ भी मतलब पिकनिक विकनिक यहाँ पे देख सकते हो, पूरा जंगल जंगल में यहाँ पिकनिक बनाया करते थे। फिर आने के बाद मतलब कुछ हुआ नहीं उन लोगों को, उनको लगा ये सब अफवाह है, उनको आप में कोई भटकती नहीं है। लोगों को लगने लगा। फिर कुछ लोग यहाँ वहाँ पे पिकनिक, फिर क्या हुआ मतलब तो हुआ क्या, फिर वहाँ पे वो पिकनिक मनाने के लिए आए तो उनको वहाँ पे जहाँ पे वो ट्रक गिरा था वहीं पर वो गलती वहाँ पे पिकनिक मनाने चले गए गलती से। तो वहाँ पर भी क्या हुआ, यहाँ पे मतलब इसी जगह पे वो ट्रक गिरा था जहाँ दिखा रहा है, यहाँ से लेके वो वहाँ तक ये पूरा हॉन्टेड माना जाता है। यहाँ से लेके देखो, यहाँ से लेके वो आगे तक वहाँ तक पूरा हॉन्टेड माना जाता है, इस देख लो। तो वहाँ पे चले गए लोग, यहाँ यहीं कहीं आते थे पिकनिक मनाने के लिए, पर वो कुछ ज़्यादा आगे चले गए। तो वो लोग मतलब यहाँ यहीं इसी के साइड में आते थे पिकनिक मनाने के लिए, वो बहुत आगे चले गए। इसकी वजह से क्या कर रहा वो, फिर क्या हुआ, उन जो जो जितने भी लोग 5-6 लोग पिकनिक मनाने के लिए आए थे वो उन सब की मौत हो गई। और ये आज तक पता नहीं चला उन तीनों की मौत, उन सब की मौत किससे हुई। तो गाइस हम जा रहे हैं वीडियो बनाने के लिए और देखते हैं क्या होते हैं। और वो मतलब मौत होगी और मतलब वो जिनके भी थे, मतलब जिनके भी कोई बेटे बेटे तो उनको मिले नहीं जब से यहाँ पे आए हो। तो यानी कि लोग ने कह दिया वो लोग नहीं रहे। तो यानी कि उन लोगों की मौत होगी। यानी कि लोग कहते हैं जो ट्रक में जो लोग थे उनने उसे मारा है। यानी जो औरत थी, जो औरत, एक औरत दो आदमी थे, तो उन लोगों ने उन्हें मारा है। तो हम वही हॉन्टेड सी जगह में जाने वाले हैं। तो फिर ये दोनों देख लो क्या कर रहे हैं। तो फिर अब हम जा रहे हैं उस जगह जहाँ पे वो ट्रक गिरा था, जिसके अंदर की 3 आत्माएं थी, एक औरत की और 2 आदमियों की। तो गाइस हम चलते हैं अब अपनी वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चलते हैं आगे को, चलो रे आ जाओ। तो भाई ये देख लो, ये मना कर रहा है लड़का, बोल रहा है मैं नहीं जाऊंगा, बहुत डर चुका है। अरे नहीं, हटना मैं मत कर, वापस यहीं पे बनाते हैं। नहीं भाई, तेरे को डर लग रही है वहाँ जाने से? फिर क्या हैं? तो गाइस देख सकते हो ये दोनों के दोनों ना ऊपर ही रुक गए। देखो ये दोनों के दोनों ऊपर ही रुक गए हैं। और इन लोगों को डर लग रही है, क्योंकि लक्की भाई को बहुत डर लग रही है, तो उसने हितेश भाई को भी डरा दिया। तो यहाँ पे क्या, तो देख सकते हो यहाँ पे कैसे है। और तीनों दोनों देख सकते हो रुके, ऊपर रुक गए वो लोग। वो बोले हम हमें नहीं जाना, वहाँ पे रुक गए हो। मतलब वो दोनों के दोनों रुक गए, हितेश भाई लक्की भाई। तो अब मैं जा रहा हूँ अकेले। तो फिर तो आपको यहाँ पे आवाज़ की मतलब गाड़ी की आवाज़ आ रही है, तो बता दो वहाँ पे हाईवे है, तो फिर वहाँ पे आवाज़ आ रही है। तो इतनी बड़ी जंगल देख लीजिए, पूरा जंगल का सीन दिखाता हूँ मैं आपको। ये पूरा जंगल का सीन देख सकते हो। तो वही देख सकते हो वहाँ से वो लोग भाग के आ रहे हैं। तो एक ही बंदा भाग के आ रहा है, पर वहाँ पे वो मना कर रहा है कि उसे डर लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे आने से, इसलिए वो नहीं आ रहा है। तो मैं चलता हूँ आगे और दिखाता हूँ। मैं आई गया हूँ हॉन्टेड लोकेशन में, देख सकते हो। फिर यहाँ से फ्रंट कैमरा करके सब कुछ दिखाऊंगा जाए, ठीक है। फाइलों की आवाज़, गाइस फाइलों की आवाज आ रही कहीं से, ये फिर आई गाइस। फाइलों की आवाज आपको साफ साफ सुनाई दी होगी। ये तो कुत्ते कुत्ते भौंक रहे हैं गाइस, देख सकते हो। ये गाय भी ऐसे कर रही है गाइस, वहाँ पे गाय बांधी किसी ने, वहाँ पे वो भी ऐसे कर रही है। और कुत्ते भी इस तरह से भौंक रहे हैं, भयंकर। गाइस क्या हो रहा है यहाँ पे? फाइलों की आवाज आई अभी गाइस, मैंने साफ साफ सुनी है, कुछ ही मतलब कुछ सेकंड पहले। गाइस इसके आगे मेरी हिम्मत नहीं हो रही जाने की गाइस। गाइस मैं आप फ्रंट कैमरा करता हूँ, सब कुछ दिखाता हूँ आपको। पायलों की आवाज आई गाइस, 2 बार पायलों की आवाज आई, मैंने साफ साफ अपने कानों से 2 बार पायलों की आवाज सुनी है। और कुत्ते ऐसे बोल रही है, गाय गाय ऐसे कर रही है, पता नहीं कुछ समझ नहीं आ रहा मेरे को। गाइस मैं आ चुका हूँ उस हॉन्ट, आ गया बस, मैं यहाँ पे आ गया। भाई रोंगटे खड़े हो गए गाइस, देख सकते हो। कुछ तो है गाइस, यहाँ पे कुत्ते ऐसे भौंक रहे हैं। मैं अभी आपको पूरा सीन दिखाता हूँ आगे का। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे, ये हॉन्टेड सी लोकेशन में कोई यहाँ से आने बहुत डर लग रही थी। उस जगह पे मेरे को पायलों की आवाज़ आई थी, इस पेड़ की यहाँ पे पायलों की आवाज़ आ गई थी। और कुत्ते देखो अभी भी भौंक रहे हैं, देखो। और गाय मुआ करने लगी थी, उस टाइम कुछ समझ ही नहीं आया, जैसे पायलों की आवाज़ आनी शुरू हुई। तो देख सकते हो यहाँ पूरा हॉन्टेड से मान जाता है, ट्रक में यहाँ से गिरा है, यहाँ से गिरा, मतलब यहाँ पे ये तो पत्थर है, ये तो पत्थर है। और यहाँ किसी ने कांच भी फोड़ा, देख सकते हो, कांच भी फोड़ा। यहाँ पे गए, यहाँ से ट्रक गिरा सीधा, मतलब पहले यहाँ पूरा गडेरा था ना, गडेरा, तो यहाँ से नीचे गिर गया था, पलट गया था।
तो मतलब वो रख नहीं पाया। तो यहाँ पे कहेगा यहाँ वाकई बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। तो ज़्यादा इस हंड्रेड से लोकेशन आए डर लग रहा है मेरे को आज तक। और जो फाइलों की आवाज़ है ना बीच में से, कोई हंस रहा है गैस, किसी का हंसने की आवाज़ आ रही है मेरे को। और मेरा पैर बिल्कुल गर्म हो चुका है गैस, पता नहीं किस लिए मेरा पैर इतना गर्म हो गया। और मैं पूरा हॉन्ड सी यहाँ, पता नहीं क्या क्या है। कोई है यहाँ पे? कोई है? गैस पेड़ काटने की आवाज़ आ रही है कहीं से, कोई पेड़ काट रहा है। वो पीछे हो तो आपको आवाज़ आ रही होगी कि वहाँ से वो लोग भागते भागते आ रहे हैं। मैं फिर पीछे आ गया था, फिर आगे जा रहा हूँ क्योंकि पेड़ ऐसे, मैंने कहा ना कोई है जोर से, तो फिर पेड़ काटने की मतलब पेड़ से कोई पेड़ काटता है वैसे आवाज़ आई। पर मैं नीचे जाकर देखा कोई भी बंदे को नहीं दिखा। एक बार मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, मैं आराम से इसलिए बोलूँ क्योंकि मैं बहुत डर चुका हूँ और आवाज़ थोड़ी स्लो आ रही है, तो कोई बात नहीं, दे सकते हो। ये पेड़ अपने आप हिल रहा है, देखो इसके पत्ते हिल रहे हैं और किसी किसी के भी पत्ते नहीं हिल रहे। कोई है यहाँ पे? कोई भी नहीं। वो पेड़ काटने की आवाज़ कहाँ से आई? भयंकर, मेरे रोंगटे खड़े हो गए यार। और वहाँ लक्की पता नहीं क्या कर रहे हैं वो भाई, दे सकते हो, पूरे रोंगटे खड़े हो गए मेरे हाथ के। गाइस फिर आगे स्पाइडर के चलने की आवाज़, चलने की आवाज़ एक और बार। कौन है? कौन है यहाँ पे? भयंकर भाग, ओए ओए भयंकर। भागो तुम लोग। अभी भी आ रही है। ओए लक्के, हितेश, कहाँ पे?